ये देखिए जी माशाल्लाह मैंने लड्डू अपने बना लिए हैं इस साइज़ के। और आप लोग ये इस तरह बना के फ्रिज में रख सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली। अल्लाह पाक आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे, जहाँ भी रहो खुश रहो, आबाद रहो। तो आज मैं आप लोगों के साथ ये व्लॉग नहीं बना रही, एक नई चीज़ शेयर करने लगी हूँ जो मेरी खुद की आजमाई हुई है और मैंने बनाई थी पिछली सर्दियों में भी। तो इस दफ़ा मैंने सोचा भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो वो है जी अदरक की बनाई हुई चीज़। चाहे आप टोटका समझ लें, चाहे आप रेमडी समझ लें, क्योंकि आजकल पंखे चल रहे हैं, पानी ठंडा पी रहे हैं और मौसम चेंज हो रहा है तो कोई भी पानी ठंडा पीने से बाज नहीं आ रहा। तो फिर उसका इलाज यही है भी ये चीज़ें बना के आप फ्रिज में रख लें और इस्तेमाल करें। तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। उसके लिए आप लोगों ने मेरी पूरी वीडियो देखनी है कि वो ये क्या चीज़ है। तो वो मैं खुद की बनाई हुई आजमाई हुई है, मैं शेयर करने लगी हूँ। आज मैं आपको बताती हूँ कि ये क्या चीज़ है। ये अदरक है, ये 200 ग्राम मैंने अदरक ले ली है। और ये है जी मेरे पास कुछ चीज़ें वो मैं डालती हूँ। तो फिर मैं बताती हूँ ये क्या क्या, क्योंकि मैंने इस तरह डाल के इसलिए रख ली है कि मेरे जहन से ना निकल जाए। वीडियो अगर बना रहे हो तो फिर बंदा भूल जाता है, अगर वैसे हम बना रहे हो तो फिर याद नहीं भूलता। इस तरह मुझे तो पक्का भूल जाता है। ये गुड़ है, गुड़ हर बंदा जानता है कि इसके पास शक्कर है तो शक्कर भी डाल सकते हैं, वरना गुड़ ही डालते हैं। ये मैंने यहाँ पे अदरक रख दी है। इसको अदरक को मैंने इस तरह, ये नहीं कि इस तरह करना है, इसको पकाना है। इस तरह हमने अदरक को भून लेना है अच्छी तरह, हल्की आंच पे 5 से 6 मिनट हमने अदरक को भून लेना अच्छे तरीके से। चूल्हे पे रख लें, अगर आपके पास वो चूल्हे पे रखने वाला स्टैंड होता है उसके ऊपर रख लें। मेरे पास वो नहीं है तो ये वाला था तो मैंने इसलिए नहीं रखा। मैंने कहा ये काला हो जाएगा। तो इस तरह मेरे तो चूल्हे पे भी रख के बैंगन वगैरह कुछ भी भूनना हो तो मैं रख लेती हूँ। अच्छी तरह इसको इस तरह अलट पलट करना है ताकि ये अंदर तक भुना जाए। हल्की आंच मैंने कर दी है। तो आगे सर्दी आ रही है तो इस सर्दी से यही होता है, हर किसी का, बड़े से छोटे से लेके ना, सीने में दर्द होती है, गले में दर्द होती है, सीना जकड़ जाता है, खांसी बहुत ज़्यादा होती है, तो तबीयत अक्सर ख़राब रहती है, जोड़ों में दर्द होना शुरू हो जाता है। तो उसके लिए ना ये चीज़ माशाल्लाह बहुत अच्छी है। तो अब ये मेरी अदरक जो है ना मैंने अच्छी तरह भून ली है। इसको मैं तार लूँगी, तार के तो इसको ठंडा होने का इंतज़ार करूँगी। तो ये आप भी इसी तरह करें भी अदरक ले लें, ये चीज़ें बना के रख लें ताकि सर्दी आए तो आप लोग निकाल के डॉक्टर के पास जाने से पहले ये बंदा खा ले, 2-3 दिन खाएं, इसका कोई नुकसान नहीं। सारी देसी चीज़ें, घर की चीज़ें हैं। और अदरक का तो इतना आप लोगों को पता है, इतना फ़ायदा है खाने का भाई, इसका कोई नुकसान नहीं। ये देखें मैंने इसको अच्छी तरह भून के नीचे तार दिया, ये सॉफ्ट हो गया। तो अब इसका मैं छिलके तारूंगी अच्छी तरीके से। तो ये मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा खांसी आ रही थी 2-3 दिन से। वो भी ज़ाहिर बात है बाहर जाते हैं, बाहर स्मोक बहुत ज़्यादा है आजकल और मौसम चेंज हो रहा है, पंखे चलाते हैं। तो वो मुझे कह रहे थे भी वो जो आप बनाती होती है ना वो बना के मुझे दें, मुझे खांसी आ रही है। वो नहीं डॉक्टर के पास जाते, मैं भी नहीं जाती। तो मैंने कहा भी अच्छा मैं बनाती हूँ। तो मैं बनाने लगी तो वो फ़ौरन आए, कहते बनाने तो लगी हो मेरे लिए, तो ये ना अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ भी शेयर कर दो ताकि आगे मौसम चेंज हो रहा है तो लोग बना के खाएं। अदरक मैंने छील ली है, छील के मैंने धो ली है। ये देखें ये छिलके इसके उतर गए हैं सारे। अच्छा जी, इस तरह मैंने रफली काट लिया है। ये देखें मोटा मोटा, ये कितना सॉफ्ट हो गया है क्योंकि मैंने इसको जो भून लिया था ना उससे ये सॉफ्ट हो गया। ये देखें माशाल्लाह सॉफ्ट है। इस तरह काट लें, काट के आप इसको अच्छा सा इसकी पेस्ट बना लें। बिस्मिल्लाह। मैंने इसमें जग में डाल दिया, जग में मैंने डाल दिया। अब मैंने 2 से 3 चम्मच इसमें पानी डाल दिया। इसको मैं इसकी ना पेस्ट बना लूँगी। ये मैंने पेस्ट बना ली है, अब मैं ये निकाल लूँगी। अच्छा अदरक लिया मैंने 200 ग्राम, गुड़ लेना है मैंने 300 ग्राम। इस तरह छोटे छोटे पीस गुड़ के ले लेने हैं। ये देखें
ये तकरीबन हो ही जाएगा। मैं तो अंदाजे से डाल रही हूँ क्योंकि ये मैंने रात को ही मंगवाया, रात को लिया था, हाफ के जी था। आधा मैंने रख लिया, आधा मैंने डाल दिया। अब मैं इसमें डाल दूँगी, ये मैंने अदरक डाल दी है, सॉरी गुड़ डाल दी है। अब मैंने जो अदरक ग्राइंड की है वो डाल दूँगी। ये देखिए ये बड़ी अच्छी पेस्ट बन गई है, ये डाल दूँगी। इसको मैं इतना पकाऊँगी कि अदरक की जो पानी है ये खुश्क हो जाए। ये बड़ी अच्छी चीज़ बन जाएगी, यकीन करें। आप लोग बना के खाएंगे ना तो आप मुझे दुआएं ज़रूर देना और वीडियो को आगे आगे शेयर ज़रूर करना और बना के ज़रूर मुझे कमेंट में बताना भी इसका फ़ायदा हुआ है कि नहीं हुआ। मैं वही चीज़ बताऊंगी क्योंकि मैं कोई हकीम थोड़ी हूँ, वही चीज़ बताऊंगी जिसका मुझे पता है और जो अच्छी है फ़ायदेमंद। मेरे ये हस्बैंड को आराम आता है इससे और उसने मुझे कहा भी बताओ आगे, तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करनी है ये रेमेडीज़। चाहे आप नुस्खा समझ लें, टोटका समझ लें, जो भी समझना, वो उसने कहा भी आप ना अपने यूट्यूब फैमिली के साथ शेयर करो तो उसको भी ज़रूर दुआ देना अगर किसी को आराम आ जाए तो। आजकल बच्चे बीमार, बड़े बीमार, बूढ़े बुज़ुर्ग, ये 5 साल से लेके बूढ़े बुज़ुर्ग जवान सब खा सकते हैं, इसका कोई नुकसान ही नहीं है। कोशिश कीजिएगा भी आप गुड़ ही डालें। गुड़ हम लोग ना वैसे भी सर्दी में ना हमारे घर गुड़ बहुत ज़्यादा आता है। हर ग्रोसरी में मैं माशाल्लाह 1 kg 2 kg गुड़ ले आती हूँ। ये देसी गुड़ है, ये मैं आपको दिखाती हूँ। इसमें वो जो गन्ना होता है ना जिसकी रौ बनती, उसका एक मुझे पीस भी नज़र आया है। तो एक वाइट होता है ज़्यादा गुड़, एक यानी कि इस तरह ब्लैक होता है। ये देखें जी माशाल्लाह। जिसको शुगर है वो भाई ना खाए और जिसको शुगर नहीं है वो बना के ज़रूर खाएं, ताकि शुगर वाले गुड़ भी खा सकते हैं। बहरहाल आप अपने डॉक्टर से पहले मशवरा कर लेना, फिर लिहाजा सब बना के खाएं और बना के फ्रिज में रख लें। ये 1 महीने के लिए बना के आप रख सकते हो। ये देखें ये आराम से मेल्ट हो रहा है। ये ना समझना भी ये कि हमने बड़ी इसकी डाल दी है तो ये मेल्ट नहीं होगा, ये बड़ी इजीली हो जाएगा। ये पानी भी खुश्क हो गया। ये सिर्फ 4-5 मिनट ही लगते हैं और ये हमारी जो चीज़ें हैं ये तैयार हो जाती हैं। ये मैंने स्टील वो चम्मच ज़रा सॉफ्ट था, इससे मैंने कर लिया। तो अब मैं इसमें डालूँगी बाकी चीज़ें भी। अच्छा जी, अब मैं डालूँगी इसमें 1/2 चम्मच नमक, 1/2 चम्मच मैं डालूँगी दालचीनी पाउडर, 1/2 चम्मच मैं डालूँगी अजवाइन, 1/2 ही चम्मच डालूँगी सौंफ, 1/2 चम्मच डालूँगी काली मिर्च ब्लैक पेपर यानी कि, 1/2 चम्मच डालूँगी इलायची पाउडर। मैंने ये सारी चीज़ें अपने घर ही इनका पाउडर बनाया है। आपको अगर पीसी हुई मिलती है तो वो भी ले लें। अब मैं इसको अच्छी तरह इसकी बुनाई कर लूँगी। ये देखें माशाल्लाह, ये देखें पानी बिल्कुल खुश्क हो गया है। अब मैं चूल्हा कर दूँगी बंद, पानी खुश्क करना है, अदरक का पानी खुश्क करना है। ये देखें माशाल्लाह, ये अब ना इसको चिपक रहा है। अब मैं चूल्हा बंद कर दूँगी और एक प्लेट में निकाल दूँगी। ये देखें जी, प्लेट में मैंने डाल दी है। अब मैं बताती हूँ आगे। अब इसके लिए मेरी पूरी वीडियो देखना, मैं बताती हूँ कि इसको खाना कैसे है और कब खाना है और कैसे खाना है और कितनी दफ़ा दिन में खाना है, तो वो मैं बताती हूँ। इसको मैं निकाल लूँ ज़रा अच्छी तरह। अच्छा, ये ठंडा हो गया है। जो ही ठंडा होगा ये सख्त होता जाएगा, इससे पहले ये ज़्यादा सख्त हो जाए। ये देखिए ठंडा हो गया, मेरे हाथ को लग रहा है। मेरे एक और बात याद आई है, मैंने अपने हस्बैंड को चेक करवाया है तो वो हंस रहे थे खा के, कहते ये भी बता दो कि ये थोड़ा सा कड़वा होता है, यानी कि इसमें अदरक है, काली मिर्च है, सारा कुछ ही है। और कोशिश करना भी थोड़ी कम डाल लें। अगर आपने बच्चों को खिलाना है तो मेरे तो घर वाले खा लेंगे क्योंकि मैं खिला लूँगी। मिठाई की शेप देंगे। थोड़ा सा मैंने लगा लिया हाथ में कुकिंग ऑयल, क्योंकि गुड़ होता है हाथ को चिपकता है। इस तरह बनाऊँगी मैं। ये देखिए इस तरह, ये छोटे छोटे देखे मैंने, ये सख्त हो गया माशाल्लाह। ये वैसे भी खा सकते हैं किसी भी टाइम। आप दिन को 1 दफ़ा खाएंगे, 2 दफ़ा नहीं खाना। रात को सोते वक्त खा लें, वो सबसे बेस्ट है, क्योंकि आपको जो सुबह का सारा कुछ खाया होगा, जो आपके गले में डस्ट वगैरह गई होगी, वो ये साफ़ कर देगा। छोटे अगर बच्चों को देने हैं तो फिर आप छोटी बना लें। छोटे बनाती हूँ इसके पापा के लिए। मोइज़ को भी खांसी बहुत लगती है। ये देखें जी माशाल्लाह, ये मैंने लड्डू बना लिए हैं इस साइज़ के। अगर बच्चों ने खाना है तो छोटे बना लो, बड़ों ने खाना है तो ये वाला साइज़ बना लो। ये 5 साल से लेके बूढ़े बुजुर्ग तक एक लड्डू खाएंगे, खा सकते हैं।
और बच्चे हाफ लड्डू खा सकते हैं, बड़े एक लड्डू खा सकते हैं। तो आप लोगों को अगर ये आज की मेरी रेमेडी, आपको टोटका नुस्खा अच्छा लगे, जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, खुश रहिए, प्यार बांटिए, दुआओं में ज़रूर याद रखना। अल्लाह हाफिज़।